मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोरों पर थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर और थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू किया। अधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन की संयुक्त टीमें प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल स्टोरों, थोक दवा विक्रेताओं और अस्पतालों की औषधि दुकानों पर छापेमारी कर रही हैं। बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताते हुए प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सभी जिलों में औषधि निरीक्षकों से इस माह के भीतर चरणबद्ध तरीके से अस्पतालों और दुकानों से कफ सिरप के नमूने एकत्र करने और उनकी गुणवत्ता की प्रयोगशाला जांच कराने के आदेश दिए गए हैं, ताकि किसी भी दोषपूर्ण या हानिकारक दवा को बाजार से तत्काल हटाया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोरों पर थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर और थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू किया। अधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन की संयुक्त टीमें प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल स्टोरों, थोक दवा विक्रेताओं और अस्पतालों की औषधि दुकानों पर छापेमारी कर रही हैं। बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताते हुए प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सभी जिलों में औषधि निरीक्षकों से इस माह के भीतर चरणबद्ध तरीके से अस्पतालों और दुकानों से कफ सिरप के नमूने एकत्र करने और उनकी गुणवत्ता की प्रयोगशाला जांच कराने के आदेश दिए गए हैं, ताकि किसी भी दोषपूर्ण या हानिकारक दवा को बाजार से तत्काल हटाया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोरों पर थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर और थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू किया। अधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन की संयुक्त टीमें प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल स्टोरों, थोक दवा विक्रेताओं और अस्पतालों की औषधि दुकानों पर छापेमारी कर रही हैं। बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताते हुए प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सभी जिलों में औषधि निरीक्षकों से इस माह के भीतर चरणबद्ध तरीके से अस्पतालों और दुकानों से कफ सिरप के नमूने एकत्र करने और उनकी गुणवत्ता की प्रयोगशाला जांच कराने के आदेश दिए गए हैं, ताकि किसी भी दोषपूर्ण या हानिकारक दवा को बाजार से तत्काल हटाया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट,
रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोरों पर थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर और थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू किया। अधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन की संयुक्त टीमें प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल स्टोरों, थोक दवा विक्रेताओं और अस्पतालों की औषधि दुकानों पर छापेमारी कर रही हैं। बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताते हुए प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सभी जिलों में औषधि निरीक्षकों से इस माह के भीतर चरणबद्ध तरीके से अस्पतालों और दुकानों से कफ सिरप के नमूने एकत्र करने और उनकी गुणवत्ता की प्रयोगशाला जांच कराने के आदेश दिए गए हैं, ताकि किसी भी दोषपूर्ण या हानिकारक दवा को बाजार से तत्काल हटाया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोरों पर थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर और थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू किया। अधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन की संयुक्त टीमें प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल स्टोरों, थोक दवा विक्रेताओं और अस्पतालों की औषधि दुकानों पर छापेमारी कर रही हैं। बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताते हुए प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सभी जिलों में औषधि निरीक्षकों से इस माह के भीतर चरणबद्ध तरीके से अस्पतालों और दुकानों से कफ सिरप के नमूने एकत्र करने और उनकी गुणवत्ता की प्रयोगशाला जांच कराने के आदेश दिए गए हैं, ताकि किसी भी दोषपूर्ण या हानिकारक दवा को बाजार से तत्काल हटाया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोरों पर थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की खबरों के बीच उत्तराखंड सरकार ने शनिवार को प्रदेश भर में मेडिकल स्टोर और थोक औषधि विक्रेताओं पर छापेमारी अभियान शुरू किया। अधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन की संयुक्त टीमें प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल स्टोरों, थोक दवा विक्रेताओं और अस्पतालों की औषधि दुकानों पर छापेमारी कर रही हैं। बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताते हुए प्रदेश के स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सभी जिलों में औषधि निरीक्षकों से इस माह के भीतर चरणबद्ध तरीके से अस्पतालों और दुकानों से कफ सिरप के नमूने एकत्र करने और उनकी गुणवत्ता की प्रयोगशाला जांच कराने के आदेश दिए गए हैं, ताकि किसी भी दोषपूर्ण या हानिकारक दवा को बाजार से
तत्काल हटाया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत।